तो फ्रेंड क्या आपके भी फेसबुक स्टोरी पर कुछ इस प्रकार का प्रॉब्लम आ रहा है, यानी कि यहाँ पर आपका स्टोरी प्ले नहीं हो रहा है, ना इसका बैकग्राउंड में साउंड आ रहा है कुछ इस प्रकार से। तो इसे हम कैसे फिक्स करेंगे, इसे कैसे सही करेंगे, चलिए आज हम इसी के बारे में बात करते हैं। तो फ्रेंड जैसे मैंने सुबह सुबह उठकर देखा तो मेरे में भी ये प्रॉब्लम आ रहा था, तो हो सकता है आपके में भी ये प्रॉब्लम आ रहा है। अगर आप में भी ये प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको इस वीडियो पर एंड तक बने रहना है ताकि आप स्टेप बाय स्टेप समझ पाएँ। तो यहाँ से हम फ्रेंड बैक आएंगे कुछ इस प्रकार से, और यहाँ पर आपको फेसबुक वाले ऐप पे कुछ इस प्रकार से लॉन्ग प्रेस करके रखना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ऐप इन्फो में जाना है। ऐप इन्फो में आने के बाद यहाँ पर हम आ जाएंगे कुछ इस प्रकार से स्टोरेज यूज में। तो यहाँ पर हमें आने के बाद कुछ इस प्रकार से क्लियर कैच कर देना है, और यहाँ पर आपको ऊपर हमें कुछ इस प्रकार से मैनेज स्पेस पे क्लिक करके इसे यहाँ पर डिलीट कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड, कुछ इस प्रकार से आपको क्लियर कैच कर देना है। एंड यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। अगर फ्रेंड आपने ज़्यादा दिन से अपने फेसबुक को अपडेट नहीं किया है तो यहाँ पर आपको प्ले स्टोर पर जाना है, फेसबुक सर्च करके आपको अपडेट कर लेना है अपने ऐप को। अब यहाँ से हम बैक आते हैं। फ्रेंड यहाँ पर हम अपने फेसबुक ऐप में आ गए हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार से अपने स्टोरी को प्ले कर कर देख सकते हो। तो यहाँ पर देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पर हमारा स्टोरी प्ले होना स्टार्ट हो गया है। अगर आप में अब भी नहीं प्ले हो रहा है तो हो सकता है कुछ यहाँ पर सर्वर का इश्यू हो फेसबुक के, तो आपको ऑटोमेटिकली ठीक हो जाएगा।